वर्ब को हम हेल्पिंग वर्ब कहते हैं. ओके सो हियर एज वी नो दिस एम आर आर हेल्पिंग वर्ब. इस एम आर जो होती है वो हमारी हेल्पिंग वर्ब होती है और वैसे ही वॉज वर्ब आर ऑल्सो हेल्पिंग वर्ब. वॉज वर्ब भी हमारी हेल्पिंग वर्ब होती है. ओके सो हियर द फर्स्ट वी यूज वॉज. अब हम वॉज का यूज कब करेंगे? वॉज विद आई ही शी इट और एनी सिंगुलर ही. मीन्स वॉज का यूज हम सिंगुलर वर्ड्स के लिए करेंगे जैसे कि मेरे लिए ही शी आई इट. ओके इट मीन्स नॉन लिविंग थिंग्स के लिए इट का यूज होता है और किसी भी सिंगुलर नेम के साथ करेंगे. ओके जैसे एक का नेम दिया हुआ है तो हम वॉज का यूज करेंगे. ओके जैसे आई वॉज एबसेंट यस्टरडे. मैं एबसेंट था कल. ओके मैं कल एबसेंट था तो इसलिए हम वॉज का यूज करेंगे. नेक्स्ट वी यूज वर्ड विथ यू. यू हमारा सिंगुलर भी हो सकता है प्लूरल भी हो सकता है. ओके दे और एनी प्लूरल मींस वर्ड का यूज हम कब करेंगे? यू के साथ करेंगे. मे बी यू हमारा सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है. ओके और किसके साथ करेंगे? दे के साथ यूज करेंगे और साथ में किसी भी हम प्लूरल नेम के साथ. प्लूरल मीन एक से ज्यादा. ओके दो लोग हो सकते हैं, दो से ज्यादा हो सकते हैं. तो वी यूज वर्ड विद द प्लूरल नेम्स. ओके सो हियर द लास्ट इज आस्किंग क्वेश्चंस. मींस अब हम हेल्पिंग वर्ब से कैसे क्वेश्चन बनाएंगे. सो हियर इज एग्जांपल जस्ट लाइक द एप्पल्स वर राइप. दिस वन इज अ सेंटेंस एंड इफ यू वांटेड टू मेक अ सेंटेंस फ्रॉम दिस सॉरी वी मेक अ क्वेश्चन फ्रॉम दिस सेंटेंस हाउ कैन वी प्रिपेयर द क्वेश्चन. सो हियर वी कैन फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन we have to see the helping verb. Which one is the helping verb? And then take out the helping verb from middle of the sentence and put it in the front. Means the first word of the question. And means आप helping verb पहले sentence से उठा के आपको सबसे पहले रखना है and then the rest of the sentence. Okay? Word the apples right. And at last you have to put the question mark to make it a sentence. Okay? So this is all about the chapter number 12. Was word means was word are also helping verb and we use was with the singular names he, she, it, I. Okay, and we use plural with the with you maybe it's singular or plural or with they or plural names. Okay, so asking question we have to put the helping verb in the first word, then at last you have to put the question mark by making questions. Okay. So this is all about the chapter number 12 and books. So students, this chapter you have to book in your notebook. Like the way I have given you a PDF, you can go through your PDF to check out any queries. Okay? So students, that's all for today. Thank you so much and have a great day. A very good morning to the students and everyone those who are watching this video. I am your teacher from Shiva Teacher Corporate Institution. We welcome you all in the online classes. Students, this is your English Literature period and as we know that we have completed the reading and explanation of chapter number 7, The Tale of Ossipos Trunk in our audio classes. So this one is the recall session of your last audio classes. So students, here the chapter number 7, The Tale of Ossipos Trunk. And this one is from page number 46 to 49. This is the story of Nyame and his mother's funeral. Means the other characters, Nyame, the sky is god, okay? Ossipos, leopard, and other animals. And the one main character is also tortoise, which play a very important role in this story. So here this story is about to getting a drum from Ossipo, means leopard. And how they can get the drum, this is the story is all about this topic, okay? First of all, means at a time, ek samay ki baat hai ki Nyame, the sky god, his mother died, uski maa mar jati hai, that because of the ceremony, he wanted to get the Ossipo's drum to make his ceremony. ग्रैंड मीन्स कि उसको पॉसिबल का ड्रम चाहिए होता है अपनी सेरेमनी को ग्रैंड और स्पेशल बनाने
grand. That drum was very important to make the ceremony grand. वो जो ड्रम था लगभग के पास वो बहुत बड़ा ड्रम था और उस ड्रम से हम किसी भी सेरेमनी को ग्रैंड बना सकते थे. सो जस्ट यामे वांटेड दैट ड्रम पॉसिबल ड्रम टू मेक इट सेरेमनी ग्रैंड एट मदर्स फ्यूनरल. ओके, तो वो चाहता था कि मुझे ये ड्रम मिल जाए तो मैं अपनी मदर का जो फ्यूनरल है उस सेरेमनी को बहुत अच्छा बना सकता हूँ, ग्रैंड बना सकता हूँ अपनी पूरी फैमिली का. ओके, सो यामे कॉल्ड द मीटिंग ऑफ अदर एनिमल्स टू डिस्कस अबाउट द drum and to make an announcement to the Osiris and get that drum for me, then he will get anything the thing which he wants. Means वो न्यामे ने एक meeting call की सारे animals की और वहाँ पे एक announcement किया कि जो भी मुझे Osiris का drum ला के देगा वो कुछ भी मांग सकता है जो उसका मन है. Then all the animals were shook with the fear and just at the thought of challenging Osibo, वहाँ पे सब बहुत डरे हुए थे, डर के देख रहे थे कि कैसे वो Osibo को चैलेंज करेंगे जो कि सबसे ज़्यादा पावरफुल एनिमल है अर्थ का. Then an elephant come up and said that I will get the drum. तो एलिफेंट ने बोला कि ठीक है मैं ट्राई करता हूँ एक बार ड्रम लाने के लिए एयरपोर्ट से, बट ही फेल. लेकिन वो फेल हो गया. आफ्टर दैट लॉयन ट्राई एंड फेल. उसके बाद लॉयन ने ट्राई किया वो भी फेल हो गया. क्रोकोडाइल ने ट्राई किया वो भी फेल हो गया. एंड एट लास्ट टॉर्टोइस कम्स ऑन फ्यू स्टेप्स आउट कम अप विद फ्यू स्टेप्स क्लोजर टू द न्यामे एंड आई सेड आई विल ट्राई टू गेट द ड्रम. तो एट लास्ट में जब सारे एनिमल्स ने ट्राई कर लिया तो फिर टॉर्टोइस निकल के आया, थोड़े आगे आके बढ़ा और बोला कि मैं ट्राई करूंगा Osibo से ड्रम लाने के लिए. एंड एट दैट टाइम टॉर्टोइस वाज विदाउट देयर शेल्स. मींस तब टॉर्टोइस के पास शेल नहीं होते थे, वो हार्ड कवरिंग नहीं होती थी जो उनको प्रोटेक्ट कर सके. ओके, देन एवरीवन वाज गिगलिंग एट द टॉर्टोइस. मींस सब टॉर्टोइस के ऊपर हंस रहे थे कि ये कैसा है, ये कैसे ला पाएगा इतना छोटा सा, जो उस पावरफुल एनिमल से जब इतने बड़े बड़े लोग नहीं ला पाए थे. ये क्या लाइक दिस वे ऑल द एनिमल्स आर टॉकिंग हंसली एंड गिगलिंग एट द टॉर्टोइस. देन आफ्टर सम टाइम एवरीवन विल लाइक दैट एवरीवन विल डिस्कसिंग अबाउट दिस टॉपिक एंड ऑल get at the point let it try. तो सबने बोला, पूरा बात शेयर करके पूरी बातचीत करके सबने बोला ठीक है, ऐसे कोशिश करने दो कि क्या होता है. Then after just some hours he went to the Osibo's house. तो टॉर्टोइस Osibo के घर पहुँचा. तो then Osibo asked him that are you here to steal my drum? तो उसने बोला तुम मेरा ड्रम चुराने आ रहे हो ना. तो टॉर्टोइस बोला no, I'm just here to saw your drum. मैं सिर्फ यहाँ पे तुम्हारा ड्रम देखने आया हूँ. देख हाउ बिगेस्ट इज, कि कितना बड़ा है. तो Osibo ने बोला ठीक है, कोई बात नहीं, चल मैं तुम्हें दिखा देता हूँ. तो उसने उसको अपना ड्रम दिखाया. तो उसने बोला हाँ ठीक है, पर जितना मैंने सोचा था उतना बड़ा है नहीं. बड़ा तो है लेकिन उतना बड़ा है नहीं. बट यू नो व्हाट, न्यामे हैज मच बिगर ड्रम देन यू. तो उसने बोला उसने सिर्फ एक ट्रिक लगाई कि न्यामे के पास जो ड्रम है वो आपसे भी बड़ा है. देन Osibo मीन्स लेपर्ड रिप्लाइड इन वेरी एंग्री मैनर कि ऐसे कैसे हो सकता है, मेरे पास ही सबसे बड़ा ड्रम है. तो ये सिर्फ उसने टॉर्टोइस ने ट्रिक लगाई थी. तो ऐसा बोल के तो उसने बोला कि इतना बड़ा ड्रम है मेरे पास, मैं इसके अंदर जा नहीं सकता. तो टॉर्टोइस वॉज वेरी हैप्पी विद हिज ट्रिक, मे बी इट विल वर्क. तो उसने सोचा शायद ये वर्क करे. तो उसने Osibo को बोला क्या नहीं क्या कि हाँ तुम करके दिखाओ तुम इसके अंदर जा सकते हो या नहीं. लेकिन जो न्यामे के पास ड्रम है वो तो बहुत बड़ा, उसके अंदर बहुत सारे लोग जा सकते हैं. तो जस्ट विद दिस ट्रिक Osibo मूव इनसाइड द ड्रम. तो इसके साथ वो Osibo जो था वो ड्रम के अंदर चला गया. एंड वेन ही गोज टू द ड्रम द टॉर्टोइस बाइंड द ड्रम इन हिज बैग एंड मूव टू द न्यामे. मतलब कि जैसे ही वो Osibo ड्रम के अंदर गया उसने फटाफट उसको बांधा और उसको अपने बैग में रख के न्यामे के पास गया. एवरीवन वाज लुकिंग
शॉक विद दैट सीन, मीन्स कि सब जितने भी जानवर थे वो शॉक हो गए कि ये इसने कैसे कर लिया. देन म्याओ ने सॉरी देन टॉर्टोइस मेक अ बेट सॉरी मेक अ ही वांटेड टू मेक अ प्रॉमिस टू पॉसिबल दैट इफ यू विल गिव योर ड्राउन टू म्याओ ने देन आई विल लेट यू टू कम इनसाइड टू कम आउटसाइड फ्रॉम दैट ड्राउन. मीन्स उसने बोला अगर तुम मुझे प्रॉमिस करो कि तुम अपना ये ड्रम म्याओ को दोगे तभी मैं तुम्हें वहाँ से मीन्स उस ड्रम से बाहर निकालूंगा. देन आफ्टर सम टाइम देन वेन हार्ड कवरिंग दे दी एंड दैट विल लिव्स हैप्पीली एवर.